शहरात पेट्रोल पंप बंद होणार असल्याचे अफवेने नागरिकांची पेट्रोल पंपावर पेट्रोल आणि डिझेल भरण्यासाठी एकच गर्दी केली एक आहे पुन्हा एकदा शहरातील पेट्रोल पंप गर्दीने भरले आहेत काही दिवसांपूर्वी सुद्धा या कायद्याच्या निषेधार्थ ट्रक चालक मालक संघटनांच्या वतीने देशव्यापी संप पुकारण्यात आला होता त्यावेळीसुद्धा शहरामध्ये एकच गर्दी पेट्रोल पंपावर झाली होती पेट्रोल टँकरवर जे आहेत त्यांनी तशी काही कल्पना दिली नाही त्यामुळे नागरिकांनी सध्या तरी घाबरून जाण्याचे कारण नाही व अफवांवर विश्वास ठेवू नये असे आवाहन पेट्रोल असोसिएशन डीलर्स अध्यक्ष अखिल अब्बास यांनी केले आहे नमस्ते मे अखिल अब्बास पेट्रोलियम डील औरंगाबाद संभाजी नगर का प्रेसिडेंट पहिली बात म्हणजे जो मैसेजेस वायरल हुए हैं कि दस तारीख से आ, सारे ड्राइवर्स स्ट्राइक पे जाएंगे तो मुझे ये बताना है आपको कि हमारे जो पेट्रोल के जो टैंकर्स ड्राइवर्स हैं उन्होंने अभी तक कि हमें कंफर्म नहीं किया है कि वो स्ट्राइक पे जाएंगे तो और दूसरी बात आप लोग से ये कहना है कि आप लोग प्लीज़ पेट्रोल पंप पे जाके गर्दी ना करें और पैनिक बाइंग मत करिए इसके वजह से आर्टिफिशियल शॉर्टेज क्रिएट होती है और मेरे को तीसरी बात ये बताना है कि हम औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट संभाजी नगर डिस्ट्रिक्ट में हम कोशिश कर रहे हैं हर पंप वाला कि आप लोग को पेट्रोल डीजल की दिक्कत ना हो लेकिन आपका साथ ज़रूरी है अगर आपने पैनिक बाइंग करेंगे तो उसके वजह से एक आर्टिफिशियल शॉर्टेज क्रिएट होगी और आपको भी गर्दी में खड़े रहना पड़ेगा ज़बरदस्ती जो कि हम नहीं चाहेंगे और वहाँ पर भी जाके आप लड़े झगड़े होते हैं तो वो भी ना हो मैं आप से लोग से पूरे डिस्ट्रिक्ट पूरे हमारे पेट्रोलियम डीलर्स के एसोसिएशन के तरफ से मैं आप लोग को रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप लोग हमारा साथ दीजिए हम आपके लिए पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं कि औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट संभाजी नगर डिस्ट्रिक्ट में कोई भी पेट्रोल पम्प ड्राई ना हो और कोई भी किसी को भी शॉर्टेज का सामना ना करना पड़े